क्या हुआ गौतम, ऐसे क्यों बीच सड़क पर खड़ा है? भाई देखना, मेरी बाइक चलते चलते रुक गई है। क्या करूँ अब? सामने कोई गैरेज भी नहीं है। भाई तू ना अपने गाड़ी का इंजन ऑयल चेंज करवा, इसी वजह से ऐसे प्रॉब्लम्स बार बार हो रहे हैं। कौन सा इंजन ऑयल यूज करूँ फिर? इकोल्यूब्स का इंजन ऑयल यूज कर। क्या इकोल्यूब्स का इंजन ऑयल? हाँ, इकोल्यूब्स का इंजन ऑयल जो आपकी गाड़ी को दे एक नया जीवन। यहाँ आपको मिलेगा बाइक इंजन ऑयल, कार इंजन ऑयल, हेवी ड्यूटी ऑयल, गियर ऑयल, ट्रांसमिशन ऑयल, हाइड्रोलिक ऑयल और भी बहुत कुछ। और तो और आपको मिलेगा बाय 25 बॉक्सेस एंड गेट 1 बॉक्स